टाइमिंग चेन का, टेंशनर का, और इसमें इंजन ऑयल बिल्कुल था ही नहीं, इतना सा था 50 ग्राम, ठीक है ना। हम तो पहले देखे थे, तो इसको हम लोग वॉश भी कर दिए, बिल्कुल कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो अभी करते इसको स्टार्ट ना, तो थोड़ा नजदीक लाओ और साउंड सुनाओ। तो दोस्तों देखिए इसका साउंड का भी बिल्कुल सही यार, पहले गटगट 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 करता था, अभी देखिए बिल्कुल न्यू जैसा हो गया साउंड। तो दोस्तों अभी बिल्कुल सक्सेस हो गया, इसका जो साउंड का प्रॉब्लम था बिल्कुल सक्सेस हो गया। टाइमिंग चेन का काम हो गया, टेंशनर का काम हो गया, और इंजन ऑयल था ही नहीं, टाइबिट भी मिला के बिल्कुल सक्सेस हो गया। तो जिनका बाइक है उनको हम बोले थे करीब 500 में कंप्लीट कर देंगे दोस्तों। अभी बिल थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो दोस्तों करीब कितना हम इससे लेंगे 700 रुपये लेंगे, ओनली 700 रुपये लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो शेयर भी कीजिएगा। तो दोस्तों आप लोग को बहुत आदमी को मालूम है क्या, तो बेंगोली में वीडियो चाहिए, तो मेरा फेसबुक पेज भी खुला हुआ है, मिथुन मंडल मोटरसाइकिल मैकेनिक से सर्च करने से फेसबुक पेज में भी आ जाएगा और यूट्यूब में भी आ जाएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।